अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, हैरवाफिज से होंगे। आज मैं बनाने वाली हूँ जी चिकन टिक्का समोसा। बहुत मज़े के समोसे बनते हैं और बहुत जल्दी और आसानी से बनने वाले हैं। तो इसके लिए प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर भी कीजिएगा। एंड यकीन करें ये सब कुछ बिल्कुल फ्री है और आपका ज़रा सा सपोर्ट हमारे लिए बहुत मायने रखता है। और प्लीज़ अपना फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा। तो फिर हम जल्दी से अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने दिया है चिकन 1 पाउंड यानी हाफ kg। मैंने चिकन ब्रेस्ट यूज़ किया है, आप चाहें तो थाई पीस भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसमें ऐड किया है 2 टेबलस्पून के करीब लेमन जूस। आप फ्रेश लेमन भी स्क्वीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे लिया है 2 टेबलस्पून चिकन टिक्का मसाला। कोई भी ले सकते हैं आप, शान का या नेशनल का या जो भी आपके पास अवेलेबल हो। इसको मिक्स करके 30 मिनट के लिए मैरिनेट कर दें। यहाँ पे लिया है ऑयल 2 टेबलस्पून। इसमें मैंने ऐड किया है 1 टीस्पून जीरा और 1/4 टीस्पून कलौंजी। इसको थोड़ा सा हम सोटे करेंगे। यहाँ पे लिया है जिंजर पेस्ट 1 टीस्पून और गार्लिक पेस्ट भी 1 टीस्पून। इनको थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ पे मैंने ऐड किया है एक छोटा प्याज, बारीक बारीक काट लें उसको और इसको थोड़ा सा भूनेंगे, हम थोड़ा सा नरम करेंगे बस प्याज को। इसके साथ यहाँ पे मैंने ऐड किया है चिकन जो कि मैरिनेट करके हमने रखा था। इसको हम अच्छी तरह से अब भून लेंगे। इसको इतना भूनना है कि चिकन गल जाए और अच्छी तरह से आपके पास भुना हुआ एक चिकन की शक्ल आ जाए। हम इसको इतना भूनेंगे, तकरीबन 5 से 7 मिनट तक हम इसको भूनेंगे। यहाँ पे ऐड किया है थोड़ा सा पानी ताकि चिकन आपका अच्छे तरीके से भून जाए आसानी से। बस इसको हम थोड़ा सा तेज आंच पे भूनेंगे और देखें हमारा चिकन रेडी हो गया है। अच्छा जी, यहाँ पे जो चिकन था हमारा, इसको थोड़ा ठंडा होने दें। उसके बाद इसको मैश कर लें। मैश करने के बाद इसमें मैंने ऐड किया है यहाँ पे बॉयल मैंने आलू ऐड किए हैं। 2 से 3 स्मॉल आलू ले लें आप, या जितने आपने समोसे बनाने हैं उसकी क्वांटिटी के हिसाब से आप आलूओं को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे ज़ीरा पाउडर लिया है 1 टीस्पून और यहाँ पे धनिया, क्रश धनिया लिया है 1 टीस्पून और ब्लैक पेपर लिया है 1 टीस्पून। नमक 1 टीस्पून ऐड कर लें या अपने टेस्ट के हिसाब से आप ऐड कर लें। यहाँ पे धनिया डाला है तकरीबन 1 कप। इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से अब हम मिक्स करेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है 1 से 2 टीस्पून आप ले लें मैदा और उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और यहाँ पे हम पेस्ट बनाएंगे। ये पेस्ट हम समोसों को जोड़ने में यूज़ करेंगे। देखिए इस तरह से पतला सा पेस्ट हमने बनाया है। अच्छा जी, मैं ये समोसा पट्टी यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, घर पे बनी हुई या बाज़ार वाली। मैं अभी ये जो यूज़ कर रही हूँ ये मैंने बाज़ार से बाय की है, ये घर की बनी हुई नहीं है। तो आप वीडियो को यहाँ पे ठीक तरह से देखें कि समोसे की शक्ल कैसे बनानी है, मैंने कैसे उसको फोल्ड किया है। ये स्टेप्स आप वीडियो में देख के इस तरह से आप इसको फोल्ड करें और उसके अंदर फिलिंग करें और फिर आप मैदा लगा के इसको आगे से बंद कर दें, सील कर दें किस्म का, ताकि मसाला जब आप फ्राई करें तो इसमें से मसाला बाहर ना जाए। देखिए जी, ऐसे इसको डबल फोल्ड किया और ये जी समोसा सील हो गया। इसी तरह से हम सारे समोसे बना लेंगे अभी।
बना लेने हैं। इसके बाद हम ऑयल गरम करेंगे और अब समोसों को फ्राई करना शुरू करेंगे। जब आप समोसे फ्राई करें तो ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म ना करें, वरना वो जल्दी से ब्राउन होना शुरू हो जाएंगे आपके समोसे। दरमियानी आंच रखें और इसको क्रिस्पी गोल्डन कलर, अच्छा सा क्रिस्पी गोल्डन कलर आने तक फ्राई करें और आप इंजॉय करें। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।